Hello students, welcome back to our next class of Business Studies for class 12th. Student, this is the last class of the chapter first, that is Nature and Significance of Management. Student, in previous classes we have discussed about what is management, what are the significance of management, what are the nature of management, level of management and many more topics of management. Student, this is the last topic, coordination. What is the means of student coordination? तो कोऑर्डिनेशन होता क्या है बेसिकली? तो कोऑर्डिनेट मीन्स स्टूडेंट को मीन्स साथ में, ऑर्डिनेट मीन्स सबको साथ में लेकर चलना, यानी कि सबके ऊपर नज़र रखना. दिस इज द मीन्स ऑफ कोऑर्डिनेट. तो स्टूडेंट कोऑर्डिनेशन, अब हियर आर सम पीपल्स हु थिंक दैट कोऑर्डिनेशन इज function of management, specific function of a management basically, but student, this is not true. That coordination is not a specific function of management, it is a एसेंस ऑफ मैनेजमेंट. ये एसेंस ऑफ मैनेजमेंट के रूप में जाना जाता है, यानी मैनेजमेंट का सब कुछ है, सार है. हिंदी में बोले तो मैनेजमेंट का सार है, यानी कि विदाउट कोऑर्डिनेशन वी कांट डू द मैनेजमेंट. हमें हर एक प्रोसेस पे, हर एक काम पे कोऑर्डिनेशन करना ही पड़ेगा. कोऑर्डिनेशन का मतलब सबको एक साथ कंट्रोल करके रखना, सबके ऊपर नज़र रखना, दैट ईच एंड एवरी वन इज डूइंग देयर वर्क इन परफेक्ट मोड और नॉट. या हमारे जो वर्कर्स हैं उनके बीच में सही से काम चल रहा है कि नहीं. जैसे कि हमारे कुछ डिपार्टमेंट हैं लाइक फाइनेंस डिपार्टमेंट, हमारा एक डिपार्टमेंट है एडवर्टीजमेंट डिपार्टमेंट. अब नाउ स्टूडेंट जस्ट थिंक, एडवर्टीजमेंट डिपार्टमेंट थिंक कि हम ज़्यादा से ज़्यादा एडवर्टीजमेंट करेंगे तो ज़्यादा सेल होगा, ज़्यादा प्रॉफिट होगा. बट फाइनेंस डिपार्टमेंट वहीं पे निग्लेक्ट दैट थिंग. व्हाई? बिकॉज फाइनेंस डिपार्टमेंट इज इशूअर ऑफ द फाइनेंस. वो फाइनेंस को इशू करता है. तो जब वो फाइनेंस को इशू करता है तो उसके दिमाग में यार एडवर्टीजमेंट ज़्यादा करोगे तो पैसा ज़्यादा आप वेस्ट करोगे कंपनी का. व्हेन यू जस्ट वेस्टिंग द मनी ऑफ द कंपनी, तो वहाँ पे क्या होगा, हमारा फाइनेंस कम होता जाएगा. और जो फाइनेंस हमें अपने प्रोडक्शन में, अपने वर्कर्स को, अपने लेबर्स को, अपने प्रोडक्ट के लिए हमें यूज़ करना चाहिए, दैट फाइनेंस इज यूज्ड बाय यू इन द एडवर्टीजमेंट मेथड. तो वहाँ पे हमारा फाइनेंस का लॉस हो सकता है. तो वहाँ पे वो फाइनेंस डिपार्टमेंट एंड एडवर्टीजमेंट डिपार्टमेंट में कॉन्फ्लिक्ट आ सकता है. बट विद द कोऑर्डिनेशन, जब एक फाइनेंस डिपार्टमेंट अपने एडवर्टीजमेंट डिपार्टमेंट के साथ कोऑर्डिनेट कर लेंगे, साथ में सामंजस्य बना के रखेंगे, एक अच्छे से काम करेंगे, ये इनकी फीलिंग्स को समझें, ये इनकी रिक्वायरमेंट्स को समझें. इट मीन्स कि जो हमारा एडवर्टीजमेंट डिपार्टमेंट है ये फाइनेंस डिपार्टमेंट की फीलिंग्स को समझें, फाइनेंस डिपार्टमेंट वाले एडवर्टीजमेंट की रिक्वायरमेंट को समझें, दोनों एक पॉइंट पे आके एग्री हो जाएं. दिस इज नोन एज द कोऑर्डिनेशन. इसे हम कोऑर्डिनेशन कहेंगे. अब हमें हर एक पॉइंट पे, हर एक व्यू पे कोऑर्डिनेट करना होगा. स्टूडेंट, देयर आर द वेरियस फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट. मैनेजमेंट में कोऑर्डिनेशन स्टार्टिंग से ही आपका एप्लीकेबल हो जाता है, या अप्लाई, यू कैन से दैट कोऑर्डिनेशन इज अप्लाई इन द मैनेजमेंट इन द फॉर्मल टर्म्स ओनली. लाइक व्हेन वी डू द प्लानिंग. अब जब हम प्लानिंग करते हैं, जब हम ऑर्गेनाइजिंग करते हैं, जब हम स्टाफिंग करते हैं, तो देयर आर वेरियस मेथड व्हेन कोऑर्डिनेशन इज नीडेड. हमें कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा हर एक टर्म पे, हर एक जगह पे, हर एक फंक्शन पे, एक छोटे से छोटे लेवल पे. हाँ, लेवल से आता है स्टूडेंट, लेवल ऑफ मैनेजमेंट. अभी आपने प्रीवियस क्लास में पढ़ा दैट देयर आर द 3 लेवल ऑफ मैनेजमेंट. फर्स्ट लेवल यानी टॉप लेवल, मिडिल लेवल एंड लोअर लेवल. तो in that level of management also coordination is needed student. Why in the level of management coordination is needed? Because कि जो टॉप लेवल का जो पर्सन है, यानी कि टॉप लेवल पे जो बैठा हुआ मैनेजर है, ओनर है, सीईओ है, एमडी है, कोई भी है आपके कंपनी का स्टूडेंट, वो अगर कोई प्लानिंग किया, उसने कोई प्लानिंग किया, उस प्लान को उसने डिलीवर किया किसको? एग्जीक्यूटिव बॉडी को, यानी कि हमारे मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे. अब उसने मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे कोई भी अपनी प्लानिंग डिलीवर्ड की, तो मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट को कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि अपर लेवल के मैनेजमेंट में उन्होंने क्या हमें बताना चाह रहे हैं. इफ देयर इज नो कोऑर्डिनेशन बिटवीन अपर लेवल एंड मिडिल लेवल, तो वहां पे चीजें गड़बड़ हो जाएंगी. अब बताइए,
ऊपर लेवल के मैनेजमेंट, हमें एक एग्जांपल ले लेते हैं शादी का। ऊपर लेवल के मैनेजमेंट, जो अपर लेवल के मैनेजमेंट, जो ऑर्गेनाइजर हैं यानी कि जो ओनर है किसी एक मैरिज सेरेमनी के, वो कह रहे हैं कि हमें 2000 पीसेस ऑफ रसगुल्ला बनवाना है। मिडिल लेवल ऑफ मैनेजमेंट कह रहे हैं यार 2000 पीसेस रसगुल्ला तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, हमारा काम 1000 पीसेस में ही चल जाएगा। बट उन्होंने जो प्लानिंग की, कुछ सोच के प्लानिंग की, तो उन्हें तो चाहिए वो चीज़, बट मिडिल लेवल में वो चीज़ एग्री नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ कोऑर्डिनेशन है। मीन्स कि जो टॉप लेवल का मैनेजमेंट है वो मिडिल लेवल के मैनेजमेंट की बात को नहीं समझ रहे हैं, या फिर जो मिडिल लेवल के मैनेजमेंट है दैट मिडिल लेवल मैनेजमेंट नॉट अंडरस्टैंडिंग द थिंग्स ऑफ द अपर लेवल ऑफ मैनेजमेंट, और यू कैन से द टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट। तो वहाँ पे कोऑर्डिनेशन नहीं है, तो वहाँ पे चीज़ें गड़बड़ हो सकती हैं या हो जाएंगी। सो इन दैट केस वी नीड अ स्ट्रॉन्ग कोऑर्डिनेशन बिटवीन द टू लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट। तो स्टूडेंट आई थिंक कि आपको क्लियर हो गया होगा हाउ मच कोऑर्डिनेशन इज एसेंशियल फॉर द मैनेजमेंट। मैनेजमेंट के लिए कोऑर्डिनेशन कितना एसेंशियल है। कोऑर्डिनेशन मीन्स कोऑर्डिनेशन सभी को एक साथ एक पॉइंट पे, एक चीज पे इकट्ठा लाके रखना, दिस इज द कोऑर्डिनेशन। अब यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं एक, लाइक मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप पढ़ रहे हो, हियर इज कोऑर्डिनेशन। हम पढ़ा रहे हैं, आप पढ़ रहे हो, आपको कोई चीज़ अगर नहीं समझ में आएगी आप बोलोगे कि सर दिस इज़ नॉट क्लियर, सर ये चीज़ आप नहीं समझा पा रहे हैं, और मैं बार बार उसी वे में, जिस वे में मैंने पहले समझाया था, बार बार मैं वही चीज़ को आपको रिपीट करूँगा, देखो ऐसा होगा, ये ऐसा होगा, वो वैसा होगा, और आपके समझ में नहीं आएगा। वाई? बिकॉज कि पहले भी तो मैंने वैसे ही समझाया है। तो देयर इज़ कॉन्फ्लिक्ट कि आप जो समझना चाह रहे हो मैं वो पॉइंट डिलीवर नहीं कर रहा हूं, तो देयर इज लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन। व्हेन देयर इज लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन तो यू जस्ट दैट लैक ऑफ इंटरेस्ट, तो आप इंटरेस्ट अपना लैक कर दोगे और फिर आपको पढ़ने में मजा नहीं आएगा। बट वहां पे एक पॉइंट हो सकता है, मैंने एक बार आपको समझाया, आपको नहीं समझ में आया, आपने बोला सर दिस पॉइंट इज नॉट क्लियर, मैंने दोबारा वही मेथड्स को अप्लाई करके समझाया, फिर भी आपको नहीं समझ में आया, आपने बोला सर दिस टाइम ऑल्सो आई एम नॉट एबल टू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक। तो अब मुझे सोचना चाहिए कि देयर इज सम प्रॉब्लम इन दैट मेथड, कि आपको वो चीज़ नहीं समझ में आ रही है, तो मैं उसको दूसरे मेथड से समझाऊंगा। बट वहाँ पे मैंने कोऑर्डिनेट किया, लेकिन वहाँ पे आपका भी कोऑर्डिनेशन का जरूरत है स्टूडेंट, कि इफ यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग एनी टॉपिक, तो आप ऐसे ही नहीं छोड़ सकते हैं कि छोड़ो यार जाने दो। आपको भी कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा, आपको भी पूछना पड़ेगा कि सर व्हाट इज दिस टॉपिक, व्हाई आई एम नॉट क्लियर अबाउट दिस टॉपिक, तो सर आपकी हेल्प करेंगे। तो स्टूडेंट इफ यू आर नॉट क्लियर ऑफ एनी टॉपिक, सो डू द कमेंट इन कमेंट बॉक्स। आप बताइए कि क्या प्रॉब्लम है, क्या चीज़ नहीं समझ में आ रही है, एंड आई एम हियर टू हेल्प यू। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ, दैट इज कोऑर्डिनेशन। अभी तक हमने कोऑर्डिनेशन के बारे में बहुत कुछ जाना, बहुत कुछ सुना, बहुत कुछ समझा। अब इसको एक वर्डिंग्स के रूप में, एक रिटन मेथड में देख लेते हैं, दैट व्हाट इज कोऑर्डिनेशन। ओके स्टूडेंट, सो कम एट फर्स्ट वन इज योर कोऑर्डिनेशन। अब कोऑर्डिनेशन क्या होता है? कोऑर्डिनेशन इज एन इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ मैनेजमेंट। देखिए इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ मैनेजमेंट, मैनेजमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये मैंने अभी आपको बताया है। नेक्स्ट वन इज विच मीन्स द इंटीग्रेशन ऑफ द एक्टिविटीज। स्टूडेंट दिस इज योर की वर्ड, दैट इंटीग्रेशन। किसका इंटीग्रेशन? ऑफ द एक्टिविटीज। मीन्स स्टूडेंट इंटीग्रेशन मीन्स होता है किन्हीं भी चीजों को, ढेर सारी चीजों को एक जगह पे एक साथ लाके इकट्ठा कर देना। इट मीन्स एकीकरण कर देना, यानी कि वन थिंग्स पे आपको लाके रख देना। यानी कि देयर आर डिफरेंट कॉन्फ्लिक्ट्स इन डिफरेंट मैटर्स, तो अलग अलग मैटर, अलग अलग लेबर, अलग अलग डिपार्टमेंट में वेरियस कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। लेबर के अलग कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, वर्कर्स के अलग कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, मैनेजर के अलग कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, ओनर के अलग चीज़ें हैं, सब कोई अलग अलग वे में सोच रहे हैं। बट वहाँ पे हमें क्या करना होगा स्टूडेंट? देयर कम्स द कोऑर्डिनेशन। वहाँ कोऑर्डिनेशन आएगा, और कोऑर्डिनेशन क्या करेगा? इंटीग्रेशन ऑफ द एक्टिविटीज। हर चीज को इंटीग्रेट कर देगा, एक पॉइंट पे लाके उसको इकट्ठा कर देगा, दैट इज नोन एज इंटीग्रेशन ऑफ एक्टिविटीज। तो आई थिंक दिस इज क्लियर। इंटीग्रेशन ऑफ एक्टिविटीज, प्रोसेस, ऑपरेशन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। मतलब किस चीज का इंटीग्रेशन? सिर्फ एक्टिविटी का ना स्टूडेंट, इंटीग्रेशन है आपका प्रोसेस का,
ऑपरेशन का, एक्टिविटीज का, ईच एंड एवरीथिंग को ला के वो एक जगह पे, एक पॉइंट पे सभी लोग जब एग्री कर जाएंगे, दैट इज नोन एज द कोऑर्डिनेशन. ओके स्टूडेंट, एंड सिंक्रोनाइजेशन ऑफ effort, synchronization of effort, this is also, this all is the key term, that integration, that synchronization, these all are the जो कीवर्ड्स दैट सिंक्रोनाइज कर देता है सभी चीज़ों को एक साथ में, एक वे में इस्टेब्लिश कर देता है, एक पाथ पे ला के रख देता है, दैट इज नोन एज कोऑर्डिनेशन. एफर्ट टू इंश्योर दैट एवरी एलिमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन contribute to its success. Every element of organization contributes, देखो स्टूडेंट, contributes to its success. किस लिए काम करता है coordination? Why coordination work? तो coordination work for the effort ensure coordination work for the success of the ऑर्गेनाइजेशन. एक ऑर्गेनाइजेशन का सक्सेस हो, दिस इज द मेन रोल ऑफ द कोऑर्डिनेशन. हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन है, देयर आर द वेरियस ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, हमने पहले ही पढ़ा है. तो उन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को फुलफिल करने के लिए हमारा कोऑर्डिनेशन बहुत ही हेल्पफुल रोल प्ले करता है. कैसे? तो एफर्ट्स डालता है, सिंक्रोनाइज करता है, इंटीग्रेट करता है, किसको? एक्टिविटीज़ को, प्रोसेस को, ऑपरेशंस को, और उससे हमें क्या मिलता है? हमें मिलता है सक्सेस रिजल्ट. तो स्टूडेंट, आई थिंक कि आपको क्लियर हो गया होगा दैट व्हाट इज कोऑर्डिनेशन. ओके, नेक्स्ट हम आते हैं, एक टॉपिक है कोऑर्डिनेशन. तो समझ में आ गया सर, बट बुक में लिखा है व्हाई कोऑर्डिनेशन इज द एसेंस ऑफ मैनेजमेंट. सर ये एसेंस ऑफ मैनेजमेंट क्या है? तो बेटा, एसेंस ऑफ मैनेजमेंट मीन्स कि मैनेजमेंट का पूरा सार, यानी कि मैनेजमेंट उसी पे डिपेंडेंट है, कोऑर्डिनेशन पे. मैनेजमेंट क्यों है? कोऑर्डिनेशन है, दैट्स व्हाई मैनेजमेंट एग्जिस्ट. तो मैनेजमेंट का एसेंस है, वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है मैनेजमेंट का. ये कह लो कि खुशबू है मैनेजमेंट की. अगर मैं कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो मैनेजमेंट भी नहीं होगा, मैनेजमेंट एकदम बेकार हो जाएगा, आपको मज़ा नहीं आएगा मैनेजमेंट में. तो कोऑर्डिनेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आपके मैनेजमेंट के लिए. तो ये क्यों होता है? व्हाई इज इट? तो इसको हम लोग देख लेते हैं वन बाय वन इन द वर्डिंग्स. ऐसे तो मैंने आपको बता दिया, सारी चीज़ें आपको आई थिंक कि क्लियर हो गई होंगी, बट अब इसको एज अ वर्डिंग्स, एज अ डेफिनेशन कह लीजिए, हम इसको कैसे नोट डाउन करेंगे, कैसे डिस्क्राइबिंग करेंगे. तो दिस इज द पार्ट. कैसे हम करेंगे, आइए देखते हैं. तो फर्स्ट, दैट कोऑर्डिनेशन इज द फोर्स विच सिंक्रोनाइजेस. देखो बार बार आया ना, सिंक्रोनाइजेस यहां भी आया स्टूडेंट, सिंक्रोनाइजिंग यहां भी आया. इट मींस दिस इज द कीवर्ड. सिंक्रोनाइज करता है. सिंक्रोनाइज मतलब हर एक चीज को एक लाइन पे लेकर आ जाना. तो कोऑर्डिनेशन इज द फोर्स which synchronizes all the functions of management. देखो किसको लेके आ जाता है? all the functions of management and activities of different departments. मतलब मैनेजमेंट के हर एक फंक्शन को, हर एक एक्टिविटी को, डिपार्टमेंट में अलग अलग एक्टिविटीज़ होती हैं, सबको फोर्स करता है एक लाइन में लेकर आने की. इट मीन्स कि डिफरेंट दैट देयर आर डिफरेंट मैनेजर, देयर आर डिफरेंट डिपार्टमेंट, देयर आर डिफरेंट वर्कर, डिफरेंट लेबर, सभी की अलग अलग अपनी चीज़ें होती हैं. उन सारी चीज़ों को एक जगह पे, एक पॉइंट पे लेकर आ जाना ही हमारा कोऑर्डिनेशन होता है. यानी कि सबके बीच में शांति स्थापित करके रखना कि कैसे आपको काम करना है. अब जैसे समझ लीजिए, लेबर साहब हमारी मांगे पूरी करो, हमें 2000 रुपये चाहिए डेली का. अब साहब बोल रहे हैं भैया 2000 रुपये तुम्हें डेली का दे देंगे लेबर को, तो हम मैनेजर को कहाँ से देंगे? मैनेजर की सैलरी तो हमने खाली 45,000 ही रखी है. मैनेजर बोलेगा सर इफ़ यू गिव द 2000 टू द लेबर देन माई सैलरी हाइक 3000 पर मंथ, 3000 पर डे, 90,000 रुपीज़ मेरी सैलरी कर दो. अब भैया हो गया वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट. लेबर अपने पे अड़े हुए हैं, मैनेजर अपने पे अड़ा हुआ है, और हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो ओनर है, वो सोच रहे हैं अब क्या करें, कैसे करें, इतना पैसा दे देंगे इनको तो कैसे काम होगा, हमारी प्रॉफिट कहाँ जाएगी. तो इन सारी चीज़ों को कोऑर्डिनेट करते हुए अब हम लेबर को बोल रहे हैं नहीं भैया आपको 1000 रुपीज़ हम पर डे कर दे रहे हैं, आप वहाँ पे आ जाइए. करते करते लेबर 1200 पे एग्री कर गए. मैनेजर्स भी बोले ठीक है सर, हमारा जो आप हमको 45,000 पे करते हैं उसकी जगह आप 50,000 कर दीजिए. मैनेजमेंट भी एग्री हो गई उस पॉइंट पे, मैनेजमेंट भी एग्री हो गई, लेबर भी एग्री हो गया, आपका जो मैनेजर्स थे, जो ओनर थे, सब एग्री हो गए एक पॉइंट पे, और काम फिर से ठीक ढंग से होने लगा. दिस इज नोन एज द कोऑर्डिनेशन. हमने कोऑर्डिनेट किया, हमने बात की, हमने समझाया, सभी चीज़ों को एक साथ लेके सिंक्रोनाइज किया और इंटीग्रेट किया. उसके बाद हमारा काम ठीक ढंग से
होने लगा। तो आई थिंक स्टूडेंट क्लियर हो गया होगा। एक्टिविटीज ऑफ डिफरेंट डिपार्टमेंट्स, अब ये अलग अलग डिपार्टमेंट को सिंक्रोनाइज करके, अलग अलग एक्टिविटी को सिंक्रोनाइज एक जगह पे एक साथ करके उस पर काम करना, दैट इज नोन एज कोऑर्डिनेशन। नेक्स्ट वन इज योर लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन रिजल्ट्स इन, लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन, अगर कोऑर्डिनेशन नहीं होगा स्टूडेंट तो क्या होगा? लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन रिजल्ट्स इन ओवरलैपिंग। ओवरलैपिंग मतलब बार बार आप वही गलतियां करोगे। डुप्लीकेशन, कुछ गलत ही सलत करने लगोगे। डिलेज एंड चाउज, मतलब चीजें रुकेंगी, लेट होगा। चाउज मतलब थोड़ा भ्रष्टाचार, थोड़ा इधर उधर की चीजें आ जाएंगी। तो अगर कोऑर्डिनेशन नहीं होगा, सब अपने मन की मर्जी करने लगेंगे तो बार बार गलतियां करेंगे, डुप्लीकेशन करेंगे, डिले करेंगे वर्क में, एंड अपने मन मर्जी करेंगे तो भ्रष्टाचार या इधर उधर की चीजें, कंपनी का माहौल एकदम खराब होना शुरू हो जाएगा, बिकॉज देयर इज नो कोऑर्डिनेशन। तो कोऑर्डिनेशन नहीं होने की वजह से ये चीज हो जाएगा। ओके स्टूडेंट, तो आई थिंक दिस इज क्लियर। फिर इट इज कंसर्न विद ऑल द 3 लेवल ऑफ मैनेजमेंट, as if all the level of management are looked at together, they become a group, and as in the case of every group they also require coordination among themselves। इसका क्या मतलब हो गया स्टूडेंट? इट इज कंसर्न्ड विद ऑल 3 लेवल्स। अभी मैंने आपको बताया कि देयर आर 3 लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट, एंड हर लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे कोऑर्डिनेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है स्टूडेंट ऑफ मैनेजमेंट। As if all the level of management are looked at together, मतलब सभी में कोऑर्डिनेशन हो गया, looked at together, सब एक साथ आ गए तो they become a group, वो ग्रुप बन जाएंगे। और जब एक ग्रुप बन जाते हैं, and as in the case of every group they also required coordination among themselves, मतलब जब एक ग्रुप होती है तो उस ग्रुप में कोऑर्डिनेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। स्टूडेंट आपने देखा होगा एक क्रिकेट मैच, आप देखिए उस क्रिकेट मैच में देयर आर 11 प्लेयर्स। अब 11 प्लेयर्स जब फील्ड पे उतरते हैं फील्डिंग करने के लिए, नॉट इन द बैटिंग मैनर मैं बोल रहा हूँ, फील्डिंग करने के लिए जब उतरते हैं तो हर एक प्लेयर का एक अपना रोल होता है। एक कीपर होगा, एक बॉलर होगा, एक कहीं लगा होगा, क्या मिड ऑन मिड ऑफ होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो आप वहाँ पे प्लेयर्स लगे हैं, अब उनके बीच में कोऑर्डिनेशन है ना, और जहाँ पे अगर स्टूडेंट कोऑर्डिनेशन थोड़ा सा भी लूज होता है, क्या रिजल्ट मिलता है? मिस फील्डिंग मिलती है, बॉलिंग बेकार हो जाती है, लोग कैच ड्रॉप कर देते हैं। तो दिस इज द एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल मैंने आपको बताया कि आपको इजीली समझ में आ जाए। तो वही है कि एक ग्रुप होता है, ग्रुप में कोऑर्डिनेशन की बहुत ज़रूरत आपको पड़ती है। लाइक अब जो प्लेयर बैटिंग कर रहे हैं, इन आई कैन से दैट जो प्लेयर बैटिंग कर रहे हैं, 2 प्लेयर्स होते हैं, दे आर बैटिंग टुगेदर। अब उनमें कोऑर्डिनेशन होना बहुत ज़रूरी है। अब देखो, जब एक प्लेयर ने जो बैटिंग पे है उसने हिट किया बॉल को, एंड जो सामने वाला प्लेयर है रनिंग पोजीशन पे वो रन कर गया, अब उन दोनों के बीच में कोऑर्डिनेशन नहीं है, तो कई बारी आपने देखा होगा कि क्या होता है, वो आधी फील्ड पे पहुंचा या वहां तक उसकी क्रीज तक पहुंच गया और फिर वो हिला ही नहीं वहां से, एंड वहां पे वो जो रनर वाला दैट प्लेयर है वो हो जाता है आउट। तो ये हो गया लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन। तो जब लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन होता है स्टूडेंट, तो वहाँ पे आपको रिजल्ट बहुत ही गंदा मिलता है। तो वहाँ पे हमें हर एक जगह पे कोऑर्डिनेशन की हमें ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। जब हम कोऑर्डिनेशन जब तक नहीं करेंगे तब तक हमारा काम नहीं होगा। तो कोऑर्डिनेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर मैनेजमेंट, दैट इज द एसेंस ऑफ मैनेजमेंट। इफ वी वांट टू डू द मैनेजमेंट, इफ वी वांट टू डू द दैट functions of management, if we have the levels of management, so we have the coordination in the management also. Coordination is the essence of management. So I think student you are clear about what is the management coordination of management, क्या होता है coordination of management। तो देखते हैं among themselves, so it is not a separate function of management। देखो स्टूडेंट, अभी मैंने सबसे पहले आपको यही बताया था ना, separate function of management नहीं है कि आप एक अलग, जैसे मैनेजमेंट के देयर आर द 5 फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट हमने जाना है अभी लास्ट क्लास में, हमने बताया आपको व्हाट, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, ये मैंने आपको बताया। तो दीज आर द फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। अब ये फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट है, इसमें हमारा कोऑर्डिनेशन कहीं आपको दिखा स्टूडेंट? कोऑर्डिनेशन नहीं दिखा। तो दैट्स वाई सेपरेट फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट नहीं है, कोई अलग से फंक्शन कोऑर्डिनेशन का नहीं बनाया गया है। कोऑर्डिनेशन इज द दैट एसेंस ऑफ मैनेजमेंट। वो प्लानिंग में भी है, वो ऑर्गेनाइजिंग में भी है, स्टाफिंग में, डायरेक्टिंग में, कंट्रोलिंग में, हर एक जगह पे आपका कोऑर्डिनेशन एसेंशियल है, कोऑर्डिनेशन होना ही होना है। सो स्टूडेंट आई थिंक कि आपको क्लियर हो गया होगा दैट व्हाट इज कोऑर्डिनेशन, व्हाई कोऑर्डिनेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट
एंड व्हाट आर द वाई कोऑर्डिनेशन इज द एसेंस ऑफ द मैनेजमेंट। सो स्टूडेंट आइए हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, थोड़ा देख लेते हैं दैट व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ दैट कोऑर्डिनेशन एंड व्हाट आर द इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन। दिस इज द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर। अब हम अगली क्लास में मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ। सो स्टूडेंट आइए चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। So student, here is your next topic, that is characteristic of coordination and importance of coordination। अब हम इसको देख लेते हैं what are the characteristic of coordination and importance of coordination। Student, first one is coordination integrates group efforts। अभी मैंने आपको पहले ही बताया coordination integrates group efforts, यानी in an organization there are various groups, बहुत अलग अलग लोग काम करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया लेबर अलग होते हैं, वर्कर्स अलग होते हैं, आपके that managers अलग होते हैं, supervisors अलग। there are different type of groups working in an organization। when there are different type of groups working in an organization, but in group there is coordination is very essential part because integrate group efforts। अब हम कोई भी चीज को अलग अलग काम करेंगे स्टूडेंट, तो वहाँ का रिजल्ट हमें अलग मिलेगा, हमें डिफरेंट रिजल्ट मिलेगा। there are different result of different groups, तो अलग अलग रिजल्ट मिलेगा, हमें अलग अलग रिजल्ट नहीं चाहिए होता है। वी नीड द गुड रिजल्ट इन एन ऑर्गेनाइजेशन, एक कॉन्सेंट्रेटेड रिजल्ट हमें चाहिए होता है। तो दैट कॉन्सेंट्रेटेड रिजल्ट वी गेट फ्रॉम द कोऑर्डिनेशन। तो कोऑर्डिनेशन क्या करता है स्टूडेंट, सारी ग्रुप की एक्टिविटीज को एक जगह पे एक लाइन पे सिंक्रोनाइज करते हुए इंटीग्रेट कर देता है। दैट इज द मेन कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कोऑर्डिनेशन। तो आई थिंक आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वन इज योर कोऑर्डिनेशन इंश्योर्स यूनिटी ऑफ एक्शन। यस स्टूडेंट, कोऑर्डिनेशन that ensures unity of actions means they are the, जैसे अभी बताया डिफरेंट ग्रुप, अब अलग अलग ग्रुप हैं तो अलग अलग काम करेंगे। तो किसी का काम प्रोडक्शन का होगा, किसी का काम आपका दैट लेबर का होगा, किसी का काम आपका धुलाई का होगा, किसी का काम आपका दैट रैपिंग का होगा, अलग अलग एक्टिविटी आपके होंगे, किसी का काम इलेक्ट्रिसिटी का होगा। तो उन सारी लोगों के काम में भी आपको कोऑर्डिनेशन चाहिए। अब आप देख लीजिए, कोई आपका धुलने का काम हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन में, मान लो कि कहीं पे सफाई हो रही है, अब वहाँ पे कोई पर्सन चला गया इलेक्ट्रिसिटी का काम करने के लिए कि नहीं मैं इलेक्ट्रिसिटी का काम करूँगा। अरे भैया वहाँ पे देखो तो कि पानी का काम हो रहा है और आप इलेक्ट्रिसिटी का काम करोगे, कहीं से भी थोड़ी सी भी कोई प्रॉब्लम हुई तो इलेक्ट्रिसिटी से सभी को खतरा हो सकता है। तो हियर नीड्स द कोऑर्डिनेशन, अलग अलग एक्टिविटीज की भी कोऑर्डिनेशन चाहिए, यूनिटी चाहिए कि ठीक है 5 मिनट बाद या तो इलेक्ट्रिसिटी का काम कर लीजिए या फिर 5 मिनट बाद पानी का काम कर लीजिए, पहले इलेक्ट्रिसिटी का काम हो जाने दीजिए। तो दिस एक्टिविटी इज यूनाइटेड बाय द कोऑर्डिनेशन। जब हम कोऑर्डिनेशन करेंगे तो जाके ये काम अच्छे से कंप्लीट होगा। तो दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कोऑर्डिनेशन। आई थिंक स्टूडेंट आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वन इज योर कोऑर्डिनेशन इज कंटिन्यूअस प्रोसेस। यस स्टूडेंट, कोऑर्डिनेशन इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस बिकॉज मैंने आपको पहले ही बताया था मैनेजमेंट की कैरेक्टरिस्टिक में दैट मैनेजमेंट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस। मैनेजमेंट आपका कंटिन्यूअस प्रोसेस है स्टूडेंट। ये दो मैं आपको बता रहा हूँ, दीज टू कैरेक्टरिस्टिक आप कह लीजिए, दीज टू कैरेक्टरिस्टिक आप याद रखिए। आप मैनेजमेंट के हर एक लेसन में आप इसको इंप्लाई कर सकते हैं एंड दैट टू कैरेक्टरिस्टिक इज योर रेडी दैट कंटिन्यूअस प्रोसेस एंड ऑल परवेसिव। इट मीन्स कि ये जो है कंटिन्यूअस प्रोसेस है और ऑल परवेसिव है, यानी कि हमेशा आपको करना है पहली बात तो, और दूसरी चीज हर एक चीज पे अप्लाई होता है। तो दिस टू कैरेक्टरिस्टिक आपके दिमाग में आप रख लीजिए कि ये दो कैरेक्टरिस्टिक आपका रटा हुआ होना चाहिए। कोऑर्डिनेशन है तो कोऑर्डिनेशन, प्लानिंग है तो प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग है तो ऑर्गेनाइजिंग, मैनेजमेंट है तो मैनेजमेंट, हर किसी में आप ये दो कैरेक्टरिस्टिक लगा देंगे। ठीक है स्टूडेंट, क्लियर है? तो कोऑर्डिनेशन इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस, हमेशा करने वाला प्रोसेस होता है भैया, एक बार करके आप छोड़ेंगे नहीं। बिकॉज कि आपने एक बार जैसे लड़ाई हो रही है, दो लोग हैं, दो देयर आर टू लेबर्स या टू वर्कर्स इन एन ऑर्गेनाइजेशन, और वो हमेशा लड़ाई करते हैं, उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट होते रहते हैं। तो व्हेन देयर इज कॉन्फ्लिक्ट तो आप एक बार कोऑर्डिनेट कर देंगे, एक बार काम किया, ठीक है, ओके दैट्स गुड, बहुत अच्छे से काम हो गया। बट उनका नेचर है अगर लड़ाई करना तो वो बार बार लड़ाई करेंगे। आप एक बार कोऑर्डिनेट करके ये नहीं सोच सकते हैं कि दैट दे डोंट क्वेरल और दे डोंट दैट कॉन्फ्लिक्ट ईच अदर अगेन एंड अगेन, तो वो एक बार कोऑर्डिनेट करने से हो जाएगा, नहीं। उनका नेचर है बार बार दैट कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करना, तो बार बार कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करेंगे। सो आपको बार बार क्या करना पड़ेगा, अपना कोऑर्डिनेशन करना पड़ेगा। तो कोऑर्डिनेशन इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस। आई थिंक स्टूडेंट आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वन इज योर
कोऑर्डिनेशन इज एन ऑल परवेसिव, यस स्टूडेंट, कोऑर्डिनेशन इज एन ऑल परवेसिव, हर जगह पे इंपॉर्टेंट है, हर जगह अप्लाई होता है। लाइक दैट कोऑर्डिनेशन अप्लाइज ऑन प्लानिंग, कोऑर्डिनेशन अप्लाइज ऑन मैनेजमेंट, कोऑर्डिनेशन अप्लाइज ऑन द 3 लेवल ऑफ मैनेजमेंट, कोऑर्डिनेशन अप्लाइज ऑन द ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, ईच एंड एवरीवेयर कोऑर्डिनेशन इज नीडेड। तो कोऑर्डिनेशन हर जगह पे इंपॉर्टेंट होता है, तो कोऑर्डिनेशन इज ऑल परवेसिव बिकॉज विदाउट कोऑर्डिनेशन यू कांट डू एनी वर्क, विदाउट कोऑर्डिनेशन मैनेजमेंट कांट डू एनी वर्क, क्योंकि हर जगह पे कुछ ना कुछ बवाल होते रहता है। साहब उसने मुझे मारा, साहब मैं वो काम करना चाहता हूँ लेकिन वो देखिए परेशान कर रहा है, नहीं हो पा रहा है, साहब मैं सोच रहा था कि ऐसे कर लूँ, यानी कि मान लो पैकेजिंग ज़्यादा कर लूँ, साहब वो मुझे पैकेजिंग के लिए मटेरियल नहीं प्रोवाइड करवा रहा है, वो बोल रहा है कि उसे कुछ और काम करना है। तो ये ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारी प्रॉब्लम होती रहती हैं स्टूडेंट, तो वहाँ पे आपको मैनेजमेंट हमेशा करना पड़ेगा, सॉरी मैनेजमेंट तो करना ही पड़ेगा, उसके साथ साथ जब तक मैनेजमेंट का फंक्शन है, एसेंस है कोऑर्डिनेशन, तो जब तक आप कोऑर्डिनेशन करके उन सबको एक जगह पे, एक वे पे, एक एक्टिविटी पे सिंक्रोनाइज नहीं करेंगे, तब तक आपका काम नहीं होने वाला है। तो स्टूडेंट आई थिंक दिस इज क्लियर। नेक्स्ट वन इज योर कोऑर्डिनेशन इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल मैनेजर्स। यस, देखिए आ गया वही बात, कोऑर्डिनेशन इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल मैनेजर्स। हाउ मच मैनेजर्स, जितने भी मैनेजर्स हैं आपके ऑर्गेनाइजेशन में, जो भी मैनेज करता है आपके ऑर्गेनाइजेशनल एक्टिविटीज़ को, चाहे वो फाइनेंशियल मैनेजर हो, चाहे वो डिपार्टमेंटल, अलग डिपार्टमेंटल के मैनेजर्स हो, चाहे वो आपके एडवर्टीजमेंट हो, सेल्स हो, कोई मार्केटिंग हो, कोई भी मैनेजर हो, वर्कर, लेबर, सुपरवाइजर, कोई भी मैनेजर हो आपके, उनको कोऑर्डिनेशन करना ही है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनकी कोऑर्डिनेशन करना, बिकॉज कोऑर्डिनेशन इज द एसेंस ऑफ मैनेजमेंट। में बार बार बोलूंगा दैट कोऑर्डिनेशन इज द एसेंस ऑफ मैनेजमेंट। स्टूडेंट आपको क्लियर हो गया होगा दैट व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कोऑर्डिनेशन। इफ यू हैव एनी डाउट सो यू कैन आस्क मी इन द कमेंट बॉक्स, कमेंट कीजिए, बताइए कि सर ये नहीं समझ में आया, ये पॉइंट क्लियर कीजिए, तो हियर इज सर इज हियर एंड हम आपकी कोशिश करेंगे हेल्प करने की। नेक्स्ट वन इज योर ग्रोथ इन साइज, इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन। अब कोऑर्डिनेशन का इंपॉर्टेंस क्या होता है, देयर बहुत इंपॉर्टेंस होता है, इतनी कैरेक्टरिस्टिक है, इतना मैंने पहले ही बताया, तो इंपॉर्टेंस तो होना लाजमी सी बात है, होगा ही होगा, बिकॉज होगा। अब देखिए क्या होगा, ग्रोथ इन साइज। अब ग्रोथ इन साइज का मतलब, ग्रोथ इन साइज इज नॉट दैट कि कोऑर्डिनेशन करने से ग्रोथ होगा साइज का, वो तो होगा ही, दैट इज तो ट्रू दैट ग्रोथ होगा ही, बट जैसे जैसे हमारे ऑर्गेनाइजेशन में स्टूडेंट ग्रोथ होता चला जाता है, साइज में ग्रोथ होता चला जाता है, तो अलग टेक्निक्स आ जाती हैं, अलग डिपार्टमेंट्स क्रिएट हो जाते हैं, अलग टाइप के लेबर्स आ जाते हैं। तो जैसे ही अलग टाइप के लेबर्स आएंगे, जैसे ही अलग टेक्निक्स यूज होने शुरू हो जाएंगी, जैसे ही अलग डिपार्टमेंट क्रिएट होना शुरू हो जाएंगे, तो देयर आर वेरियस डिपार्टमेंट, वेरियस ग्रुप्स, वेरियस पीपल्स, वेरियस लेबर, वेरियस मैनेजर्स, वेरियस डिफरेंट टाइप ऑफ एक्टिविटीज आर इंडल्ज इन योर ऑर्गेनाइजेशन। अब उन सबको आपको क्या करना है स्टूडेंट, अब उन सबको आपको एक साथ रख के काम करना है, उनमें कोऑर्डिनेशन बना के रखना है, तो दैट इज ग्रोथ इन साइज। तो ग्रोथ इन साइज में हमारे पास अलग, जब हमारी ऑर्गेनाइजेशन ग्रोथ करेगी तो वहाँ पे अलग अलग टाइप की चीज़ें होंगी, उन सारी चीज़ों को हमें एक साथ लेके एक मैप पे काम करना है, दैट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन। आई थिंक स्टूडेंट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वन इज योर फंक्शनल डिफरेंशिएशन। यस स्टूडेंट, फंक्शनल डिफरेंशिएशन यानी कि अभी जैसे मैंने बताया ग्रोथ ऑफ साइज होगी, डिफरेंट आपके डिपार्टमेंट होंगे, there is a finance department, there is advertisement department, there is marketing department, production department, raw material department, various type of department is there in an organization। उनके functions अलग अलग हैं। अब उनके जब functions अलग अलग हैं स्टूडेंट, तो वो अलग अलग function पे काम करने की कोशिश करेंगे, वो अपनी तरह से काम करने की कोशिश करेंगे। दे थिंक दैट दिस वर्क इज वेरी गुड, डिफरेंट डिपार्टमेंट थिंक दैट दिस वर्क इज वेरी गुड, तो वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट आएगा ही आएगा और आपके काम में कुछ ना कुछ डिफरेंट आएगा। तो उस डिफरेंशिएशन को कॉन्कर करने के लिए, ठीक करने के लिए, उनको एक साथ लेके काम करने के लिए हमारा मैनेजमेंट वर्क करता है, और उस मैनेजमेंट का कौन सा पार्ट वर्क करता है, कोऑर्डिनेशन वर्क करता है। कैसे स्टूडेंट, एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे मैंने पहले भी बताया फाइनेंस डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट पैसे का डिपार्टमेंट है, पैसे का लेखा जोखा जितना भी रखना है, सारा पैसा कहाँ से आया, कितना खर्चा हो रहा है, सब कुछ फाइनेंस डिपार्टमेंट देख रहा है। एडवर्टीजमेंट डिपार्टमेंट भी है, एडवर्टीजमेंट डिपार्टमेंट बोल रहा है भाई मुझे 5 करोड़ रुपए दो, मुझे अमिताभ बच्चन से एडवर्टीजमेंट करवाना है। अब फाइनेंस डिपार्टमेंट बोलेगा नहीं,
पिछली बार भी तुमने एडवर्टीजमेंट करवाया था दूसरे किसी पर्सन से, 5 करोड़ रुपए तुमने तब भी ले लिए थे, रिजल्ट क्या मिला? लैक ऑफ दैट प्रॉफिट हमारा कम हो गया, हमारा 5 करोड़ रुपए तुमने वेस्ट किया, हमारे पास रिजल्ट आया ओनली 4 करोड़ रुपीज़ का, 1 करोड़ रुपीज़ लॉस में चले गए हम। तो भैया अब मैं नहीं देने वाला हूँ आपको 5 करोड़ रुपए। एडवर्टीजमेंट बोलेगा, डिपार्टमेंट बोलेगा अरे पिछली बार मैंने किसी और से करवाया था, इस बार मैं बहुत जानी मानी हस्ती से एडवर्टीजमेंट करवाने वाला हूँ, इस बार रिजल्ट अच्छा आएगा। अब भाई यहाँ पे प्रॉब्लम आ गई, फाइनेंस डिपार्टमेंट बोल रहा है नहीं मैं लॉस नहीं सहूँगा, एडवर्टीजमेंट डिपार्टमेंट बोल रहा है जब तक तुम पैसा नहीं दोगे, जब तक हम इन्वेस्ट नहीं करेंगे तब तक हमें प्रॉफिट नहीं होगा। तो देयर आर कॉन्फ्लिक्ट। अब उस कॉन्फ्लिक्ट को कैसे मैनेज करना है, उन कॉन्फ्लिक्ट को मैनेज करना ही इंपॉर्टेंस होता है हमारी कोऑर्डिनेशन का, मैनेजमेंट का। तो स्टूडेंट आई थिंक आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वन इज योर स्पेशलाइजेशन। स्पेशलाइजेशन मतलब क्या होता है स्टूडेंट? स्पेशलाइजेशन मतलब कोऑर्डिनेशन में स्पेशलाइजेशन नहीं, मैनेजमेंट में स्पेशलाइजेशन नहीं। हम जब व्हेन वी आर इन द ऑर्गेनाइजेशन तो देयर आर द डिफरेंट टेक्निक, डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्क इन द ऑर्गेनाइजेशन। हम लोग बार बार डिफरेंट टेक्निक का यूज़ करते हैं। डिफरेंट टेक्निक को यूज़ करने के लिए डिफरेंट टाइप ऑफ पर्सनस की जरूरत पड़ती है, डिफरेंट टाइप ऑफ स्पेशलाइज्ड पर्सनस की जरूरत पड़ती है। तो जब स्पेशलाइज्ड पर्सन वहाँ पे आते हैं स्टूडेंट, तो दे थिंक दैट दे आर सुपीरियर। भैया मैं बहुत अच्छा हूँ, ये मशीन आई है, ये मैं ही चला पाऊंगा और कोई नहीं चला पाएगा, मैं जैसा बोल रहा हूँ वैसा काम करो। तो दैट देयर इज द कॉन्फ्लिक्ट अराइजेस, वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट आएगा। लोग बोलेंगे अच्छा पहली बार हम काम कर रहे हैं क्या, आप आए हो मान रहे हैं कि ये मशीन नहीं है, बट काम तो उसी अकॉर्डिंग करेगी जैसे हम पहले करते थे। कुछ चेंजेस होगा, उस चेंजेस को आप मुझे बताइए। और वो बोलेगा मैं सुपीरियर हूँ, मैं चलाऊंगा, मैं करूंगा। तो वहाँ पे मैं से काम नहीं होता है स्टूडेंट। मैनेजमेंट में मैं से काम होता ही नहीं है। मैनेजमेंट का आई, जहाँ मैनेजमेंट में आई आया वहाँ मैनेजमेंट फिनिश। मैनेजमेंट में हमेशा वी होता है, हम होते हैं, हम सब साथ में जब तक काम नहीं करेंगे, मिल के काम नहीं करेंगे, ग्रुप एक्टिविटी नहीं करेंगे, जब तक अपने आप को सुपीरियर दिखाएंगे आप, बिल्कुल आप मैनेजमेंट नहीं कर पाएंगे। जब आप मैनेजमेंट में वी को लेके चलेंगे, हम लेके चलेंगे, हम सब साथ में हैं, हम सब एक ग्रुप है, हम सब मिल के एक पर्सन है, तब जाके आपका मैनेजमेंट बहुत अच्छे से फुलफिल होगा। वही होता है स्पेशलाइजेशन में स्टूडेंट, दैट इन स्पेशलाइजेशन देयर आर द डिफरेंट स्पेशलाइज्ड पर्सन फॉर डिफरेंट टेक्निक्स, बट उनको बीच में कोऑर्डिनेट करना रहता है। जब तक हम उनसे कोऑर्डिनेट नहीं करेंगे, अपने लेबर से कोऑर्डिनेट, अपने वर्कर से, अपने मैनेजर से उनकी कोऑर्डिनेशन नहीं होगी, तब तक वो काम ठीक से नहीं कर पाएंगे, वो काम ठीक से होगा ही नहीं। तो आई थिंक स्टूडेंट कि आपको कोऑर्डिनेशन समझ में आ गया होगा। व्हाट इज कोऑर्डिनेशन, व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कोऑर्डिनेशन, व्हाट आर द इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन, क्या होता है कोऑर्डिनेशन। सो स्टूडेंट यहाँ पे आपका ये चैप्टर फिनिश होता है। मैंने हर एक पॉइंट पे, हर एक चीज़ पे आपको क्लासेस प्रोवाइड कर रखी हैं। देयर आर द डिफरेंट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर। तो आप जाइए, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है, अभी तक आपने सारी क्लासेस को नहीं वॉच की हैं, तो गो एंड वॉच द क्लासेस प्रॉपरली। आपका ये चैप्टर फिनिश होता है। सो स्टूडेंट, इफ़ देयर इज़ एनी डाउट, इफ़ देयर इज़ एनी क्वेश्चन, सो आप फ्री हैं, आप मुझसे पूछ सकते हैं किसी भी तरीके से, आप मुझसे पूछिए। एंड आफ्टर दैट हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। टिल देन स्टूडेंट, देखते रहिए, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। थैंक यू स्टूडेंट्स।